हेलो दोस्तों, मेरा नाम योगेंद्र, मेरे चैनल टेक विद योगेंद्र में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज हम एक कंप्यूटर असेंबल करने वाले हैं, वो भी बिना किसी स्किप किए दोस्तों। वीडियो को ज़रा भी स्किप नहीं करना, ना ही मैं करूँगा दोस्तों। फुल वीडियो बताऊँगा दोस्तों कि कैसे असेंबल करते हैं दोस्तों। ये रहा मेरा पावर सप्लाई और SMPS के साथ में दोस्तों इंस्टेक्स का दोनों एक साथ है दोस्तों। ये पुराना है दोस्तों, देखिए दोस्तों। ये मेरा CPU फैन है दोस्तों। ये मेरा मदरबोर्ड है G31 दोस्तों। ये 240 GB की क्रूशियल SSD है दोस्तों। ये VGA to VGA केबल है। ये रैम है दोस्तों ये 2 GB की रैम स्टिक है दोस्तों। और ये इसमें है मेरा थर्मल पेस्ट दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और असेंबल करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें प्रोसेसर को लगाना पड़ेगा मदरबोर्ड में। प्रोसेसर को दोस्तों देख लेना, इसमें कचरा तो नहीं है दोस्तों मदरबोर्ड में। इसकी पिन बहुत ही सेंसिटिव होती हैं दोस्तों। इस प्रोसेसर में एक मार्क दिया हुआ है, इसे इस तरफ से देखकर, इस तरफ से इधर देखकर दोस्तों कोने पर बैठाएं दोस्तों। आपके मदरबोर्ड में दिया होगा दोस्तों, देख लें दोस्तों इसमें कचरा तो नहीं है। उसके बाद में इसे बैठा दें दोस्तों और उसके बाद इसे लॉक कर दें दोस्तों। ये बहुत ही ताकत से लॉक होगा, तो इसे अच्छे से लॉक कर दें दोस्तों। ये दोस्तों लॉक हो गया हमारा। अब दोस्तों बारी है इस पर थर्मल पेस्ट लगाने की। तो दोस्तों इस पर हम लगाएंगे थर्मल पेस्ट। तो दोस्तों ये मैंने मार्केट से दोस्तों थर्मल पेस्ट ले लिया था दोस्तों। ज़्यादा थर्मल पेस्ट ना लगाएं, क्योंकि थोड़ा सा थर्मल पेस्ट ही काफ़ी रहता है। तो ये रहा हमारा थर्मल पेस्ट दोस्तों। इसे फैलाकर लगाएं दोस्तों। ज़्यादा थर्मल पेस्ट कोई काम का नहीं है दोस्तों, थोड़ा सा ही लगाएं। ये हीट को रोकने के लिए होता है दोस्तों बस। इसके बाद दोस्तों CPU फैन लगाने की बारी है दोस्तों। अपने CPU फैन का कनेक्शन देख लें दोस्तों, कहाँ है उस तरफ इसे लगाएं दोस्तों। फ्रंट USB 4 पिन के साथ हमारा CPU फैन दोस्तों यहाँ पर लगेगा। CPU फैन दोस्तों ये ऐसा लगेगा। ये दोस्तों अच्छे से लॉक करें। अभी ढंग से लगा नहीं है दोस्तों ये। जब तक ये लॉक नहीं हो तब तक इसे अच्छे से लगाएं। ये हो गया दोस्तों लॉक। देखिए दोस्तों हमारा CPU बहुत ही मुश्किल से लगा है। CPU फैन ये हो गया है लॉक दोस्तों। अब इसके कनेक्शन को दोस्तों इसमें लगा देते हैं।
ये हो गया दोस्तों हमारा CPU फैन का कनेक्शन। इसके बाद दोस्तों अब हम इसे अपने कैबिनेट में लगाते हैं। इसे साइड में रखते हैं। इसमें रैम लगाते हैं दोस्तों। उससे पहले इन दोनों खांचों को दूर करना है, उसके बाद इसमें रैम बैठाना है। दोस्तों कट की आवाज़ आनी चाहिए। ये देखिए दोस्तों लग चुकी है दोस्तों। ये एक रैम और लगाते हैं दोस्तों इसमें। दोस्तों यहाँ 2 GB की रैम और है, 4 GB की रैम हो गई। दोस्तों रैम को देख लें अच्छे से लगी कि नहीं। दोस्तों हमारी रैम लग चुकी है। अब दोस्तों इसे बारी आती है हमारे कैबिनेट में लगाने की। दोस्तों ये सेफ्टी के लिए नीचे लगाया जाता है दोस्तों, ये ताकि करंट इसके कैबिनेट में ना आए। इसका कनेक्शन दोस्तों ऐसा है। ये कुछ ऐसा लगेगा दोस्तों। इसके स्क्रू को ध्यान से देखकर दोस्तों बैठाना है। दोस्तों ये लग गया हमारा। अब इसके बाद दोस्तों इसके स्क्रू कस देंगे। इसके स्क्रू को दोस्तों बढ़िया से टाइट करना, ढीले नहीं रहने चाहिए। देखिए दोस्तों हमने एक एक करके इसके सारे स्क्रू कस दिए हैं। लास्ट स्क्रू बाकी है।
देखिए दोस्तों हमारा मदरबोर्ड पूरी तरह से टाइट हो चुका है दोस्तों। अब बारी आती है इसमें इसके कनेक्टर को लगाने की दोस्तों। तो ये इसका कनेक्टर तो दोस्तों आपको दिख ही रहा होगा, सबसे कोने में है। ये देखिए दोस्तों इसका कनेक्टर ये रहा, ये वाला, इसमें लगाएंगे हम इसको। उसके बाद दोस्तों CPU को पावर देने के लिए ये 4 पिन वाला कनेक्टर लगाएंगे। ये वाला यहाँ पर लगेगा, यहाँ पर, ये इधर कोने में। ये लॉक हो गया। इसके बाद दोस्तों हम इसमें एक SATA SSD के वायर भी लगा देंगे दोस्तों। SATA SSD की केबल दोस्तों, ये रही हमारी SATA SSD की केबल। तो दोस्तों ये हमारे 3 वायर और बाकी हैं लगाना दोस्तों। ये इसमें एक स्पीकर का वायर और है दोस्तों। ये स्पीकर का दोस्तों हमने ये लगाए थे फ्रंट पैनल के रीसेट स्विच और HDD LED के, इनके आगे ही दोस्तों ये लगेगा आपके मदरबोर्ड में दोस्तों, और कहीं लग सकता होगा दोस्तों, देख लेना। मेरे मदरबोर्ड में तो दोस्तों इसमें ऐसा ही कनेक्शन दिया हुआ है दोस्तों, ये लग गया। और दोस्तों ये कुछ HDD के दोस्तों, ये USB के दोस्तों कनेक्शन लगाने बाकी है दोस्तों। इसमें लिखा हुआ है दोस्तों ये फ्रंट पैनल USB सेकंड, फर्स्ट सेकंड। तो फर्स्ट सेकंड में दोस्तों कहीं पे लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों इन्हें इनके हिसाब से लगाना। पहले पैनल में दोस्तों ये 2 पिन लगेंगे, दूसरे पैनल में ये 2 पिन। तो पहले पैनल में दोस्तों ये है VCC, डाटा प्लस, डाटा माइनस और ग्राउंड की। तो दोस्तों इसमें लिखा हुआ है VCC है माइनस प्लस डाटा ग्राउंड। तो दोस्तों इसमें देखो दोस्तों VCC प्लस, VCC माइनस प्लस डाटा ग्राउंड। तो सबसे पहले इसको लगाते हैं। इसके बाद में दोस्तों ये ग्राउंड के पिन, दोस्तों ये लग गई फर्स्ट की दोस्तों। सेकंड की बाकी है दोस्तों। ये ग्राउंड की पिन, उसके बाद में दोस्तों ये है हमारा VCC प्लस माइनस। तो इसे दोस्तों ऐसा करके लगाएं। इसका जो पीछे वाला उधर होना चाहिए CPU फैन की तरफ, और इसका जो लिखा हुआ आगे की इस तरफ होना चाहिए। दोस्तों ये लग चुकी है हमारी लास्ट पिन, और बाकी दोस्तों मैंने इसे निकाल दिया था क्योंकि ये बार बार बीच में आ रही थी दोस्तों। ये ऑडियो की है दोस्तों। ये लग चुकी है हमारी वायर दोस्तों। सारे वायर लग चुके हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ये इसमें लगा हुआ है सारे वायर। ये दोस्तों अगर आपको ये नहीं मिल रहे हैं कि कैसा किस में लगाना है, तो दोस्तों आप YouTube पर सर्च कर सकते हैं CPU फ्रंट पैनल कनेक्शन। दोस्तों उस पर वीडियो आ जाएंगे, वो दिखा देंगे कैसे लगाना है। दोस्तों ये हमारा है दोस्तों हार्ड डिस्क का SSD लगाने के लिए दोस्तों SSD को लगाते हैं। तो दोस्तों SSD को लगाने के लिए हम SSD की एक क्रूशियल के 240 GB की SSD लगाएंगे दोस्तों। तो इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं दोस्तों पहले। दोस्तों ये SSD करीब 1400 रुपये की है दोस्तों, 240 GB की दोस्तों, ऑफलाइन मार्केट से ली। दोस्तों ये रही हमारी SSD। इधर से है दोस्तों इसका ओपनिंग पार्ट।
दोस्तों इसमें इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कैसे क्या SSD को लगाना है। चाइनीज़ में दोस्तों, चाइनीज़ तो हमें आती नहीं है, इंग्लिश भी नहीं आती उतनी ज़्यादा, हिंदी में मैनुअल ही नहीं है। तो ये रही हमारी क्रूशियल की SSD 2.5 240 GB। दोस्तों इसकी रीड राइट स्पीड बहुत ही अच्छी है, इसलिए मैंने SSD ली है दोस्तों। आप दोस्तों WD या और कोई कंपनी की भी ले सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसे लगाना बहुत ही आसान है दोस्तों। इसमें ये कनेक्शन दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम इसमें पावर का कनेक्शन लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए जुगाड़, देखिए दोस्तों ये पावर कट चुका था ये वायर, तो मैंने इसमें जुगाड़ के साथ लगा दिया है। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना दोस्तों, इसको खांचे के साथ मिलाना है और इसे बैठा देना है सही से। इसके बाद में दोस्तों ये हमारा SSD का कनेक्शन, ये लॉक हो गई दोस्तों। ये हमारी SSD लग चुकी है दोस्तों। अब इसे स्क्रू के सहारे दोस्तों कस देते हैं। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन CPU बिल्ड करोगे तो दोस्तों जानकारी ले लेना दोस्तों, बहुत सी फर्जी चीज़ें मिलती हैं, एक बार देख लेना दोस्तों। लगता है ये स्क्रू इसके काम का नहीं है। दूसरा स्क्रू देखते हैं। ये भी पूरा का पूरा जुगाड़ वाला स्क्रू है। ये SSD में स्क्रू तो नहीं कसाएगा दोस्तों, क्योंकि ये इसका स्क्रू है ही नहीं। SSD तो दी साथ में स्क्रू और दे देते हैं। देखिए दोस्तों हमारा CPU असेंबल हो चुका है। मैंने इसमें रबड़ की जुगाड़ लगाई है दोस्तों। देखिए ये स्क्रू तो ढीला हो गया था, तो मैंने रबड़ की जुगाड़ लगाई है। ये हमने SATA का लगा दिए कनेक्टर, ये पावर केबल लगा दिए, इसमें DV राइटर का पावर केबल लगा दिए दोस्तों। CPU के सारे कनेक्शन कर दिए दोस्तों। अब आ गया दोस्तों इसे बंद करने का टाइम। एक बार देख लें दोस्तों, सब पावर सही तो है दोस्तों, सब केबल सही तो लगी है, चेक कर लेते हैं दोस्तों एक बार। दोस्तों इसे दूर रखना ये वायर को, आप जब भी असेंबल करो तो इसे ये अटैच, ये अटकना नहीं चाहिए दोस्तों CPU फैन में ये वायर, वरना CPU फैन चलना बंद हो जाएगा और आपका प्रोसेसर या आपका मदरबोर्ड जल भी सकता है दोस्तों, बार बार शट डाउन होगा। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। अब हम इसे चालू करके देखते हैं दोस्तों हमारे CPU चल रहा है नहीं। तो दोस्तों ये रहा हमारा CPU। तो दोस्तों हमने इसे असेंबल तो कर लिया है, अब इसे चालू करके देखते हैं चलता है या नहीं। तो दोस्तों इसे पीछे करते हैं और इसमें अपने वायर कनेक्ट करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों मैंने इसमें पावर केबल लगा दिया है, अब इसमें VGA केबल लगाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें VGA केबल भी लगा दी है और इसमें कीबोर्ड और माउस की दोनों USB लगाते हैं दोस्तों मैंने इसमें कीबोर्ड और माउस की USB लगा दी है दोस्तों। और अब इसमें हम लगाते हैं SanDisk की ये बूटेबल पेन ड्राइव दोस्तों, जो हमने बनाई थी। हमने इसमें कनेक्शन तो कर दिया है दोस्तों CPU में। अब हमारा कनेक्शन करना मॉनिटर में बाकी है दोस्तों। मॉनिटर में VGA और पीछे इसके पावर केबल लगाना बाकी है दोस्तों।
मैंने इसके मॉनिटर के बैक में दोस्तों ये VGA और पावर केबल लगा दिया है। अब बारी हमारी UPS में इस मॉनिटर के और इस CPU के पावर केबल को लगाने की है दोस्तों। तो इसके बैक में लगाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैंने इस इंटेक्स के UPS में ये इसका मॉनिटर का और इस CPU का पावर केबल लगा दिया है। अब इसको करते हैं सीधा और इसको करते हैं ऑन। दोस्तों ये कर दिया है ऑन मैंने इसको। ऑन हो गया है दोस्तों हमारा UPS, मॉनिटर भी ऑन हो चुका है दोस्तों। हमारा CPU भी ऑन हो चुका है। तो दोस्तों ये रहा हमारा असेंबल किया हुआ CPU। चलो दोस्तों इसे चालू करके देखते हैं हमने जो असेंबल किया है वो चलता भी है या नहीं। दोस्तों ये मैंने इसे चालू कर दिया, देख लें दोस्तों भाई ये वो CPU। इसमें मैंने बोया माइक के स्टिकर लगा दिए हैं, पेंटियम डुअल कोर। दोस्तों ये हो चुका है हमारा स्टार्ट मॉनिटर। बार बार यही परेशानी आती है इसमें। ये दोस्तों हमारा CPU पूरी तरह से ठीक ठाक है और चल चुका है। हमने जो असेंबल किया था वो देखिए दोस्तों। ये रहा हमारा कंप्यूटर और ये रहा हमारा CPU। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।